बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पंजाबी खाने विद नाज़िया। आज मैं आपके साथ कीमा करेले की रेसिपी जो वो शेयर करने लगी हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी आज की ये रेसिपी। सबसे पहले मैंने देसी ले ली है, उसको मैंने चूल्हे के ऊपर रख दिया। मेरे पास है आधा किलो से थोड़ा ज़्यादा ही है कीमा, बीफ का कीमा मेरे पास है। आप चाहे तो मटन का भी ले सकते हैं और चिकन का भी ले सकते हैं। सबसे पहले कीमा डाल दूँगी मैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ी इलायची और दालचीनी की स्टिक, कटी हुई प्याज है मेरे पास, ये भी डाल दूँगी मैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1 टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट। टमाटर है मेरे पास कटा हुआ, ये भी डाल देंगे। 3 से 4 अदद मेरे पास है कटी हुई सब्ज़ मिर्च, ये भी डाल दोगे। अब स्पाइसेस डाल देते हैं। सबसे पहले हल्दी, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, लाल मिर्च। अब पानी डाल देते हैं। ऊपर से कवर करके रख देंगे और फ्लेम को ऑन कर देते हैं। कीमे को यहाँ पे पकने देंगे। अब यहाँ पे हम घी डाल देंगे, घी या ऑयल जो भी है, और कीमे को भून लेंगे। यहाँ पे घी ज़्यादा नहीं डालना कीमे में। आज कीमा करेले की जो रेसिपी है वो पंजाबी स्टाइल में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, बिल्कुल आसान तरीके के साथ। यहाँ पे कीमे की हो गई है बनाई। अब कीमे को हम साइड पे कर लेते हैं। अब यहाँ पे मैंने एक पैन ले लिया, पैन को मैंने चूल्हे के ऊपर रख दिया। अब मैं पैन में घी डाल दूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। घी को गरम कर लेते हैं। अब यहाँ पे मेरे पास है आधा किलो करेले। करेलों को सबसे पहले मैंने धो लिया और उसके बाद इनको खुशक कर लिया था। खुशक करने के बाद सेंटर में से काट के बीज निकाल लिए थे। बीज निकालने के बाद इस तरह से मैंने इनकी कटिंग कर ली है करेलों की। इतना मोटा इनको रखा है। तो सबसे पहले हम करेले जो वो घी में डाल देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करेले यहाँ पे फ्राई कर लेंगे। मुझे पता है कि आप मेरी वीडियो को देख रहे हैं, पसंद भी कर रहे हैं, तो आपने मुझे प्यारा सा कमेंट करके ये ज़रूर बताना है कि आप किस सिटी से और किस कंट्री से कमेंट जो वो आप कर रहे हैं। ये आपकी तरफ से इनाम होता है और खलूस होता है हमारे लिए। करेले यहाँ पे मैं मीडियम फ्लेम पे इनको फ्राई करूँगी। यहाँ पे मैंने करेलों का छिलका नहीं उतारा और ना ही मैंने इनको काटने के बाद नमक लगाया है, ना ही कोई और चीज़ लगाई है।
तो इस तरह से अगर आप मेरे तरीके से करेले बनाएंगे तो आपके करेले कभी भी कड़वे नहीं बनेंगे। आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लिया करें। यहाँ पे थोड़ा सा और करेलों को ब्राउन कर लेंगे। करेले ब्राउन हो गए, अब हम इनको निकाल लेते हैं। करेले हमने निकाल लिए, अब हम इनको भी साइड पे कर देते हैं। अब मैंने यहाँ पे 2 मीडियम साइज़ के प्याज ले लिए थे, उनको मैंने इस तरह से बारीक काट लिया है। अब जिस घी में हमने करेले फ्राई किए थे उसी घी में मैं ये प्याज ये डाल के इसको लाइट ब्राउन कर लूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्याज लाइट गोल्डन हो गया। अब मेरे पास है 3 अदद कटी हुई सब्ज़ मिर्चें, ये डाल देती हूँ मैं। अब मेरे पास है बड़े साइज़ का कटा हुआ टमाटर, ये डाल देते हैं। यहाँ पे हमने मसाला तैयार करना है। अब यहाँ पे स्पाइसेस डाल देते हैं। सबसे पहले हल्दी, नमक हमने कीमा बॉईल करते वक्त भी डाला है और मिर्चें भी उसमें डाली हैं, इसलिए आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। लाल मिर्च, इन चीज़ों को कर लेते हैं मिक्स। यहाँ पे 2 मिनट तक हम मसाले को भून लेंगे। 2 मिनट हो गए हैं हमें मसाला भूनते हुए। अब यहाँ पे मेरे पास जो फ्राई किए हुए करेले हैं ये डाल दूँगी मैं और मिक्स कर लेंगे। मिक्स हमने कर लिया। यहाँ पे मिक्स करने के बाद 2 से 3 मिनट तक हम भुनाई कर लेंगे। अब यहाँ पे मेरे पास है इमली, ये डाल दूँगी मैं और इमली को कर लेते हैं मिक्स। इमली को हमने मिक्स कर लिया। 2 से 3 मिनट तक हमने इनको भून लिया। अब जो कीमा हमने बॉईल करके साइड पे रखा है वो डाल दूँगी मैं। कीमा डाल दिया, अब इसको मिक्स कर लेते हैं। मिक्स हमने कर लिया। अब यहाँ पे लो फ्लेम पे हम इसको पकने देंगे 5 मिनट तक। ऊपर से कवर करके रख देंगे और लो फ्लेम पे 5 मिनट तक पका लेंगे। कीमा करेले रेडी हो गए।
अब यहाँ पे फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और फाइनल लुक दिखाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, ये थी हमारी आज की रेसिपी कीमा करेले की, जो मैंने आपके साथ आज शेयर की है। उम्मीद करते हैं आपको मेरी आज की ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। आप इसको गर्मा गर्म नान के साथ या फिर रोटी के साथ भी ले सकते हैं। कमेंट बॉक्स में प्यारा सा कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा आपको मेरी आज की ये रेसिपी कैसी लगी है। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलें। शेयर करें फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ। खुश रहिए, खुश रखिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखें, हमें दुआ में याद रखें। इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट रेसिपी के साथ दोबारा हाज़िर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।